रहे हैं मनोड़ा बीच की तरफ। ये हम जो नेवी का शिप है वहाँ पे बैठे हुए हैं और ये देखिए हम जा रहे हैं। इधर मैं आपको थोड़ा सा उधर दिखाता हूँ। नेवी का शिप है और जब हम 10 मिनट में हम मनोड़ा बीच पहुँच जाएंगे। तो ये सारा वो मनोड़ा बीच की तरफ रास्ता आ रहा है। ये मेरी बैग पे देखें